सभी को मैं आज क्रिस्टन कोल्ड टैबलेट के बारे में बताऊंगा। इसमें आपको दिख रहा होगा पैरासीटामोल, फेनाइलफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड और सिट्राजिन होता है और यह 10 गोली की पैकिंग में आता है। और इसमें ये दिख रहा होगा कि आपको सिट्राजिन, फेनाइलफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड और पीसीएम होता है, पीसीएम 500 mg और फेनाइलफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड 5 और सिट्राजिन 5 mg। और इसका उपयोग इसमें पैरासीटामोल, आपको पता है पैरासीटामोल बुखार को कम करता है और सिट्राजिन और फेनाइलफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड सर्दी जुकाम खांसी और बंद नाक हो रहा, बुखार आ रहा और ठंड के कारण आपके क्या आँखों से आंसू और कान दर्द हो जाता है ठंडी हवा के कारण, उसमें भी यह काम करता है। और बहुत सारे ब्रांड आते हैं इसके, चेस्टन कोल्ड, कोल्ड टाइम और सिनारेस्ट कोल्ड, अब बहुत सारे ब्रांड आते हैं। एक गोली आप सुबह, एक गोली रात को ले सकते हैं। 10 साल से बड़े अडल्ट में लेना चाहिए इसको, और बच्चों में इसका सिरप आता है। और बाकी आप इसका साइड इफ़ेक्ट, आपको ड्राउजीनेस, हल्का नींद आएगा, बाकी नॉर्मल साइड इफ़ेक्ट होता है।